हेलो दोस्तों, मैं रोहित कुमार। देखिए, आज एक कंप्लेंट पे आया था। ये गोदरेज का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, 7 केजी का। और इसमें देखिए कंप्लेंट आई थी, बोले एक भी मोटर नहीं चल रही है। चलेगी कहाँ से? ये देखिए, सब तो वायरिंग चूहों ने काट डाली है। चूहा बहुत ही ये देखिए, भैया ने टेपिंग वेपिंग करके किया तो है, तो आपस में शॉर्टिंग की वजह से चल नहीं रही है। ये देखिए, इसका ड्रेन वाला फीता ही गायब कर दिया। ये यहाँ लगा होता है। और नेक्स्ट वीडियो में दिखाते हैं आपको। आज मौसम भी काफ़ी ख़राब है, बारिश का मौसम लग रहा है। देखिए दोस्तों, ये खड़ी है हमारी बाइक। बने रहिए वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में दिखाते हैं आपको। यही वॉशिंग मशीन चालू करके दिखाएंगे। वीडियो को लाइक करें, चैनल को फॉलो करें, कमेंट करें। थैंक यू, धन्यवाद।